बीकानेर में रविवार को एक कार और ट्रक की आमने सामने की टक्कर में 2 लोगों की मौत हो गई और 5 अन्य घायल हो गए। पुलिस के अनुसार बीकानेर जोधपुर राष्ट्रीय राजमार्ग पर देशमुख कस्बे के पास दुर्घटना के समय कार में 5 लोग सवार थे। उन्होंने बताया कि बीकानेर निवासी सूर्य प्रताप सिंह 22 और मंगू सिंह 25 की मौत हो गई, जबकि कार सवार 3 अन्य घायल हो गए। पोस्टमार्टम के बाद शवों को उनके परिजनों को सौंप दिया गया है। पुलिस ने बताया कि ट्रक चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है।